हेलो वेलकम कर सका है केड़ो हाल है। वेलकम बैक टू माय चैनल वगबॉन्ड वरुण। दिस इज वरुण फ्रॉम आमची मुंबई। कैसे हैं आप लोग गाइस? सो भाई लोग, आज का दिन संडे, और संडे क्या होता है? हमारी राइड्स। और राइड्स से याद मुझे आया कि आई एम सो सॉरी कि मैं आप लोगों को मिल नहीं पाया, वीडियोस नहीं डाल पाया। बहुत दिनों के बाद मैं वीडियोस डाल रहा हूँ और आई नो आप लोग थोड़ा नाराज़ हो गए मेरे से, तो इसके लिए बहुत सॉरी, पहले से ही माफ़ी मांगता हूँ। गलती हो गई, दोबारा ये गलती नहीं होएगी। कमिंग बैक टू द पॉइंट, हम लोग जा रहे हैं आज करनाला। मेरे को मिलने वाले हैं मेरे M3 टीम के बंदे लोग, और आप लोगों के लिए एक ज़बरदस्त सरप्राइज़ है जो कि आपको अच्छा लगेगा शायद। जैसा मैंने आपको बताया था अपने वीडियोस में कि मैं थोड़ी सी जो है नादानी करता रहता हूँ, बाइक्स बदलता रहता हूँ। जो मेरा ड्रीम था वो मैंने पूरा कर लिया है। एंड यस, यू आर गेसिंग दैट राइट। आई हैव बॉट इनलाइन 4 सिलेंडर कावासाकी Z800। वाह क्या सीन है। यस, ये बाइक जो है ये मैंने बहुत ही मेहनत से और मशक्क़त से, जो एक हर बंदे का सपना होता है, वो मैंने ले ली है आखिरकार। माय ड्रीम हैव कम ट्रू। ये थोड़ा सा लुक इसका अलग है, ये नॉर्मल कावासाकी Z800 का लुक नहीं है। सो ग्राफिक्स थोड़ा सा अलग दिया है, विच इज़ कैप्टन अमेरिका ग्राफिक्स। हर राइडर के लिए उसकी जो बाइक होती है वो किसी गर्लफ्रेंड से कम नहीं होती है। मेरे लिए ये सिर्फ गर्लफ्रेंड नहीं है, मेरे लिए सिर्फ ये ड्रीम नहीं है, मेरे लिए ये मेरी लाइफ है। मतलब आई कैन नॉट एक्सप्रेस माई फीलिंग्स दैट हाउ क्रेजी आई एम अबाउट द बाइक्स। लेकिन मैं आपको बता नहीं सकता ये चीज़, लेकिन तो आप जो एक राइडर है वो समझ जाएगा कि मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। एक बैड न्यूज़ राइडर्स लोगों के लिए, मैं प्रेफर करता हूँ ये शेल का पेट्रोल पंप हमेशा अपने स्पोर्ट्स बाइक पर डालने के लिए। मेरी बेनेली भी थी या मेरी पहले कोई भी जितनी भी बाइक्स थी, मैं हमेशा उस पर शेल का पेट्रोल डलाता था राइड, जब भी राइड पर निकलता था। तो बैड न्यूज़ ये है कि इन्होंने अपनी नाइट शिफ्ट जो है वो बंद कर दी है, एंड जिसकी वजह से कि पेट्रोल पंप जो है 7 o'clock को खुलेगा। अगर हमारी राइड हमें 6:30 बजे निकलना है तो हम पेट्रोल भरा नहीं सकते। मैं हमेशा इतनी दूर से यहाँ पे पेट्रोल भराने के लिए आता हूँ, लेकिन टुडे आई एम डिसअपॉइंटेड, बट नेवरदलेस आगे भराएंगे। और क्या, पेट्रोल की कमी थोड़ी है अपने इंडिया में क्या बोलते हैं भाई लोग, है कि नहीं? सो हम लोग वेट कर रहे हैं अपने M3 टीम के साथ बाकी बंदों के लिए। अरे बस कर मेरी जान, क्या कान फोड़ेगा क्या पॉम्प पॉम्प करके? So coming back to the point, I'm waiting for my M3 team guys. सूर्या भाई शायद हमको ज्वाइन करेंगे, शैलेंद्र भाई हमको ज्वाइन करेंगे, और शायद सचिन भाई भी अपने को ज्वाइन करेंगे। सचिन भाई ने अपनी BMW बेच करके Z800 ली है। मुझे देखना उनकी Z800 कैसी है। चलिए गाइज, तो आपको मिलता हूँ आगे तो राइड पे। अपने M3 के पंटर लोग भी आ गए हैं, भरा रहे हैं ये लोग पेट्रोल। अपने साथ में जिक्सर वाला एक बंदा है, इस पीछे सूर्या भाई। ये शेल का पेट्रोल पंप जब खुलता नहीं है तो ऐसे ऐसे पेट्रोल पंप ढूंढने पड़ते हैं पेट्रोल भराने के लिए। एट लास्ट मेरी लैला का पेट भर गया है। आई मीन मैंने पेट्रोल फिल कर लिया है, फुल टैंक। तो चला जाए अपनी डेस्टिनेशन पे। शैलेंद्र भाई और अमरीत भाई अपने को आगे जूही नगर में मिलने वाले। अरे सूर्या भाई को भी हवा भी भराने की है, लो कर लो गल। ये जिक्सर में जो साइलेंसर लगा है ना, इसके पीछे कैटालिटिक कन्वर्टर है, जिसकी वजह से साउंड जो है पूरी दब जाती है। यार ऐसा ही कुछ मेरे को मेरी बाइक में भी लगाना है। मेरी बाइक बहुत लाउड है। मेरे ख्याल से मेरे ग्रुप में
मेरी ही बाइक सबसे लाउडेस्ट है। छोटी सी राइड रहेगी, प्यारी सी राइड रहेगी, आप लोग एंजॉय करो। जैसा मैंने कहा कि मैं सबसे पीछे चलूँगा, कुछ हादसे हो जाते हैं जिसके बाद आपकी फट जाती है एंड देन आप गाड़ी धीरे चलाते हैं। समझिए मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हो गया है। धीरे चलाऊंगा गाड़ी और सबके तारे गर्दिश में आजकल। ये ब्रिज के नीचे जाने का मज़ा ही भी कभी कभी कुछ और ही होता है, क्योंकि आपको जो आपकी बाइक का साउंड का जो एको मिलता है, आहा हा, लवली भाई, मज़ा आ जाता है, मज़ा। ये जिक्सर के अंदर जो चल रहा है मेरा आगे बंदा, उसका नाम याद नहीं आ रहा है यार, शिट भाई। ये गाड़ी के अंदर ABS नहीं है तो थोड़ा वेल मेंटेन्ड डिस्टेंस। जैसा कि हम हमेशा करते हैं, ये ब्रिज के नीचे से निकलते नहीं हैं हम लोग, क्योंकि ये आपको पता ही है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं कि हम क्यों नहीं निकलते। मेरे पुराने वीडियो में मैं हर वीडियो में बताऊंगा, तो आप लोग मुझे चप्पल फेंक फेंक के मारोगे। क्या आई अंडरस्टैंड। मैंने नाम रखा था अपनी गाड़ी का सिम्बा पहले, लेकिन वो हादसा होने के बाद में मेरे को लगा कि शायद मेरे को नाम चेंज कर देना चाहिए, क्योंकि मेरा दूसरा जन्म हुआ है। तो मैंने अपनी गाड़ी का नाम चेंज करके रख दिया लैला। ये एक स्पोर्ट वाला भी अपनी साउंड सुन करके अपने साथ में रेस लगाने की ट्राई कर रहा है, मतलब भगाने की ट्राई कर रहा है। सो रास्ते पे ऐसे लोग अगर आपको मिलते हैं, ट्राई टू अवॉइड देम, उनको आगे जाने दीजिए, बिकॉज ऐसे लोग ही रास्ते पे एक्सीडेंट का कारण बनते हैं। क्योंकि होता है कभी कभी ऐसा, स्पोर्ट्स बाइक का साउंड सुन करके थोड़ा सामने वालों के पिछवाड़े में चूल मच जाती है। आपको आगे और मिलेंगे ऐसे लोग, आपको मेरे हर वीडियो में ऐसे लोग मिलेंगे। और जैसे कि आपको पता है कि गर्मी का टाइम जो है वो चल रहा है, और मेरे को पहना था मेरा MotoGP सूट, लेकिन गर्मी की वजह से मैंने प्लान ड्रॉप कर दिया और मैं सिर्फ जैकेट पहन के गया हूँ। एंड आई थिंक मैंने डिसीजन बहुत अच्छा लिया है, क्योंकि भाई साहब बहुत सड़ी गर्मी है, गाड़ी चला रहे तो हवा लग रही है, अगर खड़े हैं ना तो भाई बहुत गर्म हो रहा है। और जैसा वादे के अनुसार, मम्मी डैडी अगर ये वीडियो देख रहे हो तो वादे के अनुसार मैं सबसे पीछे चल रहा हूँ। मेरे आगे 4 राइडर्स चल रहे हैं, आगे जो और 2 राइडर्स मिलेंगे वो ज्वाइन करने के बाद भी मैं उनके पीछे ही चलूँगा, सबसे पीछे चलूँगा ग्रुप में। सबसे आगे चलने का प्लान हमेशा ड्रॉप कर दिया है मैंने। कुछ हादसे होते हैं गाइस जो अपनी ज़िंदगी बदल देते हैं। सूर्या भाई ने जो टेल टाइडी कराई है ना, ये बहुत ही चौकस दिख रही है भाई, बहुत ही चौकस दिख रही है। ये ऐसी टेल टाइडी में, टेल टाइडी मतलब ये ऐसी टेल मुझे भी करानी है। फुल इंडिकेटर विंडिकेटर हटा करके मस्त पे की एक चिड़िया जैसी पूंछ। अरे भाई लोग किधर गए, दूसरे नंबर पे चल रहा हूँ मैं। मेरे मम्मी डैडी ये वीडियो देखेंगे तो बोलेंगे भाई ये आखिरी बोल करके ये तो दूसरे नंबर पे चल रहे हैं। अरे क्या है यार, ओल्ड हाईवे है ये, थोड़ा ख़राब है, लेकिन जाने गड्ढे में से लेना पड़ेगा। अंकल तुम चला पहले गाड़ी चला लो, नहीं तो मोबाइल देख लो। क्या लोग है यार, कार चलाते चलाते नीचे मुंडी करके मोबाइल देख रहे हैं। हाँ निकलो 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 निकलो।
यहाँ पे अपने को मिलेंगे अपने पंटर लोग, बाकी के शैलेंद्र, अमरीत, और ये रहे अपने राइडर। और शैलेंद्र भाई, और शैलेंद्र भाई, गुड मॉर्निंग सर, गुड मॉर्निंग। वादे के अनुसार सबसे पीछे चल रहा हूँ मैं, वादे के अनुसार सबसे पीछे चल रहा हूँ मैं। और अमृत भाई कैसे हो? बढ़िया। और अमृत भाई गाड़ी खींचते हुए अपन निकलेंगे ब्रिज के नीचे से एलपी होते होते, क्योंकि ये ब्रिज पे बहुत खड्डे हैं, बहुत ट्रैफिक है। अपने ग्रुप में वैसे बहुत सारी Z800 हो गई है। मेरे पास है, आगे अपने पास एक और बंदा है जो चला रहा है, उसके पास है, सचिन भाई के पास है। Z800 बहुत हो गई है, और गाड़ी ऐसी भी है ना, इजी टू मेंटेन है, और पार्ट्स भी अवेलेबल बहुत ज़्यादा हैं उसके। मार्केट में बहुत Z800 है। बाकी लोगों ने टांग दी अपने को राइडिंग पे, एक 4-5 लोग और आए नहीं है। शैलेंद्र भाई अपने साथ में चल रहे, तो अपन शैलेंद्र भाई को शूट करेंगे। शैलेंद्र भाई ने यहाँ पे हाथ देखा है, क्यों मालूम है क्या? एक रीज़न की वजह से। यही स्पीड ब्रेकर पे अपने एक दोस्त का शायद से एक्सीडेंट हो गया था।
फ्राइडे शाम को, फ्राइडे की सुबह, नहीं तो सैटरडे को। संडे तो यार घर पे जाने का टाइम होता है यार। मोहम्मद भाई ने लेकिन ब्रेक बहुत सेक्सी स्मूथ कर दिया यार। ये ब्रेक मेरी अटकती थी। तो चलो भाई साहब, ब्रदर्स राइडिंग टुगेदर। दो टाइगर चल रही है मेरे सामने, नहीं एक टाइगर और एक मल्टी स्टार्टर टूरिंग बाइक्स। होटल वेलकम। पहुंच चुके हैं हम अपने डेस्टिनेशन पे भाई लोग। खाएंगे यहाँ पे दबा के कीमा पाव, जो कि यहाँ की स्पेशलिटी है। आप भी कभी आओ तो ट्राई करना यहाँ का होटल। ये होटल, यहाँ का होटल क्या बोल रहा हूँ मैं यार, मतलब ये होटल ट्राई करना, बहुत ही मस्त होटल है। जैसा कि मैंने आपको वेलकम होटल के बारे में बताया था गाइस, यहाँ पे जो इनकी जो स्वीट्स है ये भी इनकी स्पेशलिटी है। जैसे कि ये मुस्लिम होटल है तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो स्वीट जो है फुल एकदम मुगलाई स्वीट है। कैरेमल कस्टर्ड, महा ब्लांस, फिर कफाया, फिर शाही टुकड़ा, ये फिरनी, रसगुल्ला, गुलाब जामुन। आप देख सकते हो कितनी मस्त तरीके से इन्होंने सजाया है। समझ मोहन और करने नहीं लिखता था, पप्पा का नाम मोहन, इसलिए वो भी मोहन ही लिखता था। अपन कैसे मंजिल कर रहे हैं ना, क्या था भाई, अपने को मालूम है। सही नाम बताना तो बिल करना पड़ेगा भाई। जल्दी बोल नहीं, तुम बताओ जल्दी। जो भी था चैलेंज का पाल नहीं वो कैसे लिखता था। नहीं सर ने बोला हुआ लेके भाई 1 मिनट दिया, नाम बताओ। अपने को नहीं मालूम, नहीं बिल करना पड़ेगा। सो गाइस, हम लोग अभी निकल रहे हैं वेलकम से। अपने को पूना से मंजीत भाई ने ज्वाइन किया हुआ है, तो मंजीत भाई भी आप लोगों को हाय बोल रहे हैं। सो पेट पूजा हो गई है, राइड भी हो गई है। यहाँ से हम अपने अपने घरों की तरफ निकलेंगे। बहुत मज़ा आया ये राइड में और बहुत ही इन्जॉय किया। ऐसे ही प्यारे प्यारे राइडिंग वीडियोस अगर आप चाहते हैं मैं डालूं और
आप लोग को दिखाऊं, एंटरटेन करूं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। वैगाबॉन्ड वरुण। यहाँ पे वीडियो को एंड करते हुए आप सबसे इजाज़त चाहूँगा और फिर मुलाकात बहुत जल्दी होएगी। Until then, ride hard, ride safe, stay tuned with me। और अपने, जैसा मैं बोलता हूँ, अपने माँ बाप का ध्यान रखना, अपनी फैमिली का ध्यान रखना। कोरोना का टाइम है, बिकॉज कोई और रखेगा नहीं। एंड आपसे फिर मिलते हैं दोबारा बहुत जल्दी वैगाबॉन्ड वरुण में। आपसे इजाज़त चाहूँगा। पीस आउट। बंद किताब हो आज भी राज में, बेइज्जती करूं मैं तेरी वो भी एक सांस। मेरे लाला मैंने डाला तू निकाला, मेरे वजह से तेरे पे गिरेला है ये उजाला। मारा ताला मेरा छोटू मोटू बीबी बाबा बाला में उज्वाला, मैंने गोदी में रफ्तार उछाला, कैसा में भिड़ाला एक